डबल बेड का कंबल मैंने डाल दिया है। अब टंकी को हम फिल करेंगे। हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। ये मेरी वॉशिंग मशीन है और ये 7.5 किलो की है। तो इसमें मैं आज बड़े साइज़ का डबल बेड का जो कंबल रहता है उसे मैं वॉश करूँगी। और ये इसकी टंकी है। पहले इसमें हम पानी भर देंगे और ये कंबल है जिसे मैं वॉश करने वाली हूँ। तो मैंने यहाँ टंकी फिल कर दी और यहाँ डिटर्जेंट पाउडर भी डाल दिया है। अब मैं कंबल को इस तरीके से इसमें डालूँगी, ये लीजिए। और अब मैंने इसे हाफ़ हाफ़ करके आधा मैंने इस साइड को डाल दिया है और आधा इसमें वॉश कर रही हूँ। तो इस तरीके से हम इसे वॉश करेंगे क्योंकि ये बड़ा कंबल है, ये पूरा इसमें नहीं आ पाएगा। ये कंबल जो मैंने 2 साल से वॉश नहीं किया था, मैं सोच रही थी इसे मैं कैसे वॉश करूं। तो ये एक साइड से वॉश हो गया है। अब इसे मैं इस साइड से वॉश करूंगी और जो ये धुला हुआ है इसे मैं ड्रायल में डाल दूंगी हाफ़। और जो ये बचा हुआ था इसे मैं वॉशिंग मशीन में डाल दूंगी। ये लीजिए, इस तरीके से। अब इस साइड भी हम अच्छे से इसे वॉश करेंगे। फिर जो गंदा पानी होगा उसे हम ड्रेन कर देंगे और फिर दोबारा से फ्रेश पानी भरेंगे। दिक्कत हो जाती है जो मोटे कंबल है इसे वॉश करने की, या तो फिर ड्राई क्लीन करवाने पड़ते हैं। घर में हमें ऐसे ही जुगाड़ करना पड़ता है इसे धोने के लिए। तो ये लीजिए, जो गंदा पानी था उसे मैंने ड्रेन कर दिया। अब फ्रेश पानी भरूंगी और फिर से इस मशीन को चलाऊंगी और पहले इसी साइड का धो लूँगी, फिर बार बार कौन टर्न करते रहेंगे इसे। ये लीजिए, फिर ये पानी भी हम ड्रेन कर देंगे, फिर और भरेंगे जब तक हमारा जो पानी है वो साफ़ ना दिखे। तो मैंने फिर से इसे टर्न कर लिया है। अब इस साइड का भी हम ऐसे ही धोएंगे। ये भी मैंने डाल दिया है। अब इसे भी हम अच्छे से वॉश करेंगे। हमें मशीन पहले ही बड़े साइज़ की लेनी चाहिए, जो कम से कम 8 केजी की हो, तो ये आराम से उसमें आ जाएगा 8 केजी की मशीन। मेरे पास 2 और कंबल है, वो मैंने अच्छे से इसमें धो लिए थे, लेकिन ये बहुत बड़ा है, ये मैं धो नहीं पा रही थी। तो मैंने ऐसे ही इसको हाफ़ हाफ़ करके धोया। अब मैंने पूरी पानी की जो टंकी है फिल कर दी और ये देख सकते हैं आप, पानी बिल्कुल साफ़ है। तो इसे मैं थोड़ा ऐसे घुमाऊंगी, हाथ से ही हिलाते रहूँगी, नीचे का पार्ट ऊपर निकालूंगी, ऊपर का नीचे डालते रहूँगी, ताकि जो मैल होगा वो अच्छे से निकल जाए। फिर पानी को ड्रेन कर दूँगी। अब जो ये कंबल है इसमें जो पानी है ये गंदा सा दिख रहा है, इसे मैं ड्रेन करूँगी, फिर से और भरूँगी। ये लीजिए, मैंने पाइप भी हटा दिया है। यह कंबल हमारा हो गया है, पानी मैंने ड्रेन कर दिया। तो अब मैं इसे पूरे दिन के लिए ऐसे ही छोड़ दूँगी। जो पानी होगा वो खुद ही निकल जाएगा। फिर जब थोड़ा ये हल्का होगा फिर मैं इसे बाहर निकालूँगी। अब इसका पानी काफ़ी हद तक निकल गया है। अब इसे मैंने बाहर निकाल दिया। अब बाहर इसका जो पानी है मशीन के ऊपर रख दिया, कंबल को जो पानी है वो गिर रहा है। तो इसे पूरे दिन मैं ऐसे ही रखूँगी। अभी दिन के 2 बज रखे हैं, तो कल सुबह मैं इसे धूप में डालूँगी। पूरी रात भर जो पानी होगा वो निकलते रहेगा ताकि मैं इसे उठा पाऊँ। अब मैंने इसे बाहर निकाल दिया, धूप में लगा दिया है। सुबह का टाइम हो गया है, धूप भी अच्छी आ रखी है और अप्रैल का महीना चल रहा है, ये आज के धूप में ही सूख जाएगा। तो फ्रेंड्स, बिल्कुल आप सभी को वीडियो कड़ाके की अच्छी लगी धूप तो लगी लाइक हुई है करना, और ये कमेंट अच्छे करना, से चैनल सूख को जाएगा। सब्सक्राइब करना। जल्दी मिलेंगे नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।